subscribe to my channel, and also press this bell icon so you never miss any new updates cause when वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल वेल मेडिसिन इन्फो में। दोस्तों आज हम बात करने हैं पल्मोविन एलिस ड्रॉप के बारे में, जिसमें लीवोसल्बुटामॉल सल्फेट अम्ब्रोक्साल और गोइफेंसिन ड्रॉप के रूप में है। इसके क्या यूजेस हैं और किस काम में आता है, आज इसी के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले देखना चाहता हूँ कि जो इसमें क्या जो लीवोसल्बुटामॉल सल्फेट 0.20 mg है, अम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड 6.0 mg है एंड गोइनफेंसिन जो है 10.0 mg है। तो दोस्तों आज इसके बारे में बात करें कि इसके क्या यूजेस हैं और किस काम में आता है। तो दोस्तों ज़्यादातर ये बच्चों में जब जकड़न हो जाती है और सरसराने की आवाज़ आने लगती है, बच्चे के गले में खरखर की आवाज़ आती है, ऐसे कंडीशंस में इसको दिया जाता है। और दोस्तों इसका काम निमोनिया में भी बहुत अच्छा रोल है, इसका निमोनिया में इसका बहुत ही अच्छा रोल है। और लीवोसल्बुटामॉल ब्रोंकोडायलेटर जो कि बच्चों को जब ज़्यादा जकड़न हो जाती है तो खांसी आने लगता है उनको, ऐसे कंडीशंस में इसका बहुत ही अच्छा रोल है। अगर आपके बच्चे को जकड़न है, खांसी आ रही है, तो ऐसे सिरप का यूज करना चाहिए। और इसके बहुत सारे काम हैं जो कि आप जाके अगर किसी डॉक्टर से कंसल्ट करेंगे, अगर आपके बच्चे को खांसी है, जुकाम, और ऐसे में तो लीवोसल्बुटामॉल अम्ब्रोक्साल गोइफेंसिन प्रिस्क्राइब करेगा। और इसके साथ में एंटीबायोटिक्स भी लगा सकते हैं आप, कोई भी एंटीबायोटिक्स हो जो डॉक्टर आपको एडवाइस दे। और हाँ दोस्तों, ये दवा का डोज जितना डॉक्टर बताए उतना ही लें और उसके बताए ही तरीके पे इसको फॉलो करें, क्योंकि डोज जो होता है बॉडी के वेट के हिसाब से होता है। किसका कितना वेट है ये सब डॉक्टर से समझ सकते हैं। तो दोस्तों बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह लें। अगर हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करें, और हमारे चैनल वेल मेडिसिन इन्फो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, हैव ए नाइस डे।